चलो गाइस, आज हम बताते हैं हम क्या करते हैं। हम लैब में काम करते हैं। ये हमारी मशीनें बड़ी बड़ी मशीनें हैं और बहुत सारी मशीनें हैं जो हम वर्क करते हैं ये प्लेस पे। ये हमारा माइक्रोस्कोप है, वो हमारा सिस्टम है। हम लैब में काम करते हैं। इसका लैब का मतलब ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट, जो भी आपका टेस्ट रहेगा वो कर देंगे। कुछ भी टेस्ट हो। हम हैदराबाद से है, ये मत भूलना। क्यों बोले तो कभी भी आपको कुछ टेस्ट कराना हो तो हमें कांटेक्ट कर सकते हो, और नहीं करवाना है तो मत करवाओ। हमारा बोलने का काम था, बोल दिए। और जॉब पहले दिन ही बता दे रहे हैं हम कि जॉब करते हैं। सैलरी कुछ ज़्यादा नहीं है, कम है। बाकी सब ठीक, बस चल रहा है, ये बात तो है। और हम नए नए चैनल पे आए हैं। थोड़े बुरे तो दिख रहे हैं, इससे बुरे और क्या ही दिख जाएंगे, पहले से ही बुरे हैं तो। ओके गाइस, इंग्लिश तो आती है मगर थोड़ा थोड़ा। ओके बाय। फ़ोन आ रहा है, फ़ोन में बात कर लेंगे। हेलो लैब, ఏం రాలేనా? ओके ना। ये है हमारी कॉरपोरेट लाइफ। कोई भी कभी भी फ़ोन करके क्या कर रहा है झक मारा रहा है, सॉरी, क्या कर रहा है, क्या ये ब्ला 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 ब्ला, पूरा दिमाग ख़राब कर देते हैं गाइस। बस पुष्पराज झुकेगा तो मैं कभी नहीं साला।